जावद से अगली बड़ी खबर, जहां पर तेज बारिश का दौर जारी है। शिवपुरा घाटी में हुई जोरदार बारिश, सभी नदी नाले उफान पर, खेतों में भरा पानी, रास्ते हो चुके हैं बंद और लोगों से अपील की जा रही है कि सतर्कता बरतें। बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। लगातार तेज बारिश का दौर जारी है और ऐसे में प्रशासन की तरफ से अपील की जा रही है कि उफनते नदी नालों से दूरी बनाकर रखें और सतर्कता बरतें, क्योंकि सतर्कता ही सबसे बड़ी सुरक्षा है।